इन्वायरमेंट बहुत मज़ा आ रहा है। मैं कभी खाता हूँ बाहर से चीज़। ये देख गाइस, अभी मेरा मोबाइल वाटर प्रूफ नहीं है, जल्दी से अंदर ले जाते हैं। बहुत मज़ा आ रहा है गाइस। ये देखें इस टाइम सुल्तानपुर में कभी भी इतनी बारिश नहीं हुई, वो भी खास तौर में जुलाई में, गर्मी के महीने में इतनी बारिश तो कभी नहीं हो रही। हमारे डिब्बा का तो मुझे तो लगता है ये रिकॉर्ड है कि इतनी तेज़ बारिश कभी हुई है। और ये देखें अभी डिब्बा के शहर ही निकले होंगे बाहर, इस टाइम इंजॉय कर रहे होंगे सारे। ये पानी बाहर क्योंकि बहुत ज़्यादा पानी हो चुका था, जिसकी वजह से चीज़ें वगैरह ख़राब हो सकती हैं। तो अब मुझे है कल अब तो डर लगने लगी है। बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है। अब ये बारिश इतनी तेज़ है कि लग रही है आगे सीधा, लेकिन बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। तो आई होप आपको मेरा ये आज का